किलोवाट में पावर मिल जाती है। अब ये किलोवाट में पावर मिलेगी, हो सकता है कि यहाँ पर जो 100% हीट इनपुट है उसका सिर्फ 50% आपका पावर में कन्वर्ट हुआ हो, बाकी 50% का कैलकुलेशन तो हमको ये देखना पड़ेगा कि जब हम ये इंजन रन करते हैं तो इस इंजन को रन करते वक्त इसका टेम्परेचर बढ़ता है तो हमको इंजन को ठंडा रखना पड़ता है, तो हम कूलिंग कंसेप्ट यूज करते हैं। और यहाँ पर जो है वाटर कूलिंग इंजन, तो जो वाटर कूलिंग आ रहा है आपका मास वाटर का, आप कितना इंजन में आ रहा है, कितना मास बाहर जा रहा है, तो मास तो फिक्स हो गया आपका, लेकिन जो डिफरेंस आएगा वो टेम्परेचर का आएगा। जब वाटर आपका मान लेते हैं 25 डिग्री सेल्सियस पर आ रहा है, लेकिन जब इंजन से फ्लो के वाटर निकल रहा है तो इट में बी इंक्रीज अप टू 50 डिग्री 60 डिग्री। तो जो 25 डिग्री से 50 डिग्री के बीच हीट है जो वाटर ने एब्जॉर्ब की, तो हाउ मच वाटर इज फ्लोइंग इन द इंजन एंड हाउ टेम्परेचर इज इंक्रीज। सो डायरेक्टली वी कैलकुलेट MC इंटू डेल्टा टी, तो हमको पता चल जाएगा कि वाटर जो है अगर इस इंजन में फ्लो हुआ तो उसमें कितनी हीट जो है वो यहाँ पर लेके गया। और इसके बाद अगर हम देखेंगे तो जब ये इंजन है, क्योंकि ये डीजल इंजन है, तो एयर जब इस इंजन में आती है और वो एयर जब एग्जॉस्ट में कन्वर्ट हो जाती है, तो जो एयर का टेम्परेचर है, जो एग्जॉस्ट का टेम्परेचर है, ये एयर बॉक्स है, यहाँ पर हमको पता चल जाता है कि कितना मास ऑफ फ्लो है, तो एयर का मास इनटू उसकी स्पेसिफिक हीट और आपका टेम्परेचर डिफरेंस। तो स्पेसिफिक हीट एग्जॉस्ट पर डिपेंड करता है कि हाउ मच परसेंटेज ऑफ गैसेस आर देयर, तो उसके हिसाब से हम स्पेसिफिक हीट को कैलकुलेट करते हैं और MC डेल्टा टी को निकाल के, तो हमको ये पता चला कि मान लेते हैं कोई हम वैल्यू कंसिडर कर लेते हैं कि 50% ब्रेक पावर में गया और 20% इंजन कूलिंग में गया, और मान लेते हैं कि 25% हमारा किस में गया, एग्जॉस्ट के थ्रू, तो टोटल 95% हो गया। अब जो 5% है वो उसके लिए लॉसेस के कई सारे फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं, तो हम उनको डायरेक्टली कैलकुलेट नहीं कर सकते, तो हम क्या करते हैं उनको अनअकाउंटेड लॉसेज में कंसीडर कर लेते हैं। तो 5% आपका अनअकाउंटेड लॉसेज हो गया। इसको लेके आप एक टेबल बना लेंगे तो हीट बैलेंस शीट आपकी ड्रॉ हो जाएगी। और हीट बैलेंस शीट हम किसी भी इंजन के लिए ड्रॉ कर सकते हैं, चाहे वो 2 स्ट्रोक हो, चाहे 4 स्ट्रोक हो, चाहे वो सिंगल सिलेंडर हो, चाहे वो मल्टीपल सिलेंडर हो, हम किसी भी इंजन की हीट बैलेंस शीट ड्रॉ कर सकते हैं। तो जो अभी मैंने आपको मेथड्स बताई है, दिस इज द मेथड्स फॉर ड्रॉइंग द हीट बैलेंस शीट ऑफ एनी काइंड ऑफ इंजन। थैंक यू।